Do you know? A real man does the fearful things again and again and again and again. So let's begin the crazy things. बाकी ठीक ही लगी हुई ना? विशाल मार सकते 3 गाड़ियां लगी ना? मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, ठीक है? चलो यार यस भाई, बड़े दिन बाद राफ्टिंग कर रहे हैं। स्पेशली हम लोग कहाँ से आए पता है? कहाँ से आए था? बद्राक टेम्पल से स्पेशली राफ्टिंग करना है। वरना बंदा सीधे दिल्ली निकल जाता, आराम से हो जाता। हाँ भाई, दिल्ली मत भाड़ा। Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit. इसे 2 मिनट आप ही का वेट करिए। कैसे आएगी? हाँ, तुरंत पेमेंट। चलो भाई, अपनी गाड़ी आ गई है। अपनी गाड़ी आ गई है। I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see. अभी पहले राफ्टिंग करना है, कहीं और से भी आए हुए हैं। मैं नहीं रहता हूँ ऋषिकेश में रिजॉर्ट है। आप ही करा रहे हो क्या? Your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I. मरने वाले क्या? ये मैं पहन रहा हूँ अपना एवेंजर सूट। मतलब मैंने सामान खा के बॉडी में आए ना, लोग ऐसे बोलते हैं। ये बोट ना कितने की आती है पता है? 8 लाख रुपए। 8 लाख रुपए रहती है भैया। ये बोट कितने की है भैया? ये बोट कितने की आती है? भैया क्वालिटी के लोगे ना भैया, मैटेरियल वाला तो पड़ जाएगा 5-6 का। ये पड़ेगा, ये वाला पड़ जाएगा आपको 2.5-3 का। ये थोड़ी जान रिस्की है। भारत माता की जय शिव शंभू। गाइस, वो पीछे से राफ्ट लेके आ रहे हैं। हमारी राफ्टिंग की बारी आ चुकी है। अब देखते हैं कितना मजा आता है। ये शिवपुरी वाली राफ्टिंग है और फोन रखना पड़ेगा, नहीं रखना पड़ेगा। मैं कोशिश तो ये करूँगा। मैं कोशिश क्या लेके जाए क्या? पहली बार कर रहा हूँ। जैसे देखो, ये अंकल जी समझ रहे हैं, पहली बार कर रहे हैं। तो चले जाएगा भाई, चले जाएगा। पहली बार थोड़ी सा आ जाओ सारे लोग, ठीक है? अब 8-10 बारी कर रखी है मैंने। बिल्कुल बिल्कुल, जब भी तो थोड़ा एक्सपीरियंस है। वो देखो, वो अंकल खड़े जाएगा वहाँ पे, ठीक है? अभी ट्रैक बना दिया, पहले ट्रैक वगैरह ये रास्ते होते दीजिए। गाइस, अब राफ्टिंग करते हैं, इंस्ट्रक्शन सुनते हैं और फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो। गाइस, चप्पल खो जाती है राफ्टिंग में अक्सर, चप्पल पर मैं कोई बात नहीं, चप्पल के साथ इतना ही समय लग रहा है। किसका है? हमारा है। हम किसके हैं भैया? तुम हमारे हो। आप हमारे हो। ये कैप्टन ये हमारा है। मैं कैप्टन तो नहीं हूँ, तो इंसान, और आप हमारे भाई हो ना। जय श्री राम। जय श्री राम। कहाँ से आए हो आप लोग? हैं? डरते बहुत हो आप लोग हैं? नीचे हो जाओ, नीचे हो जाओ, नीचे हो जाओ, नीचे हो जाओ। हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ। हैं? अरे गुजराती हर जगह मिल जाते भाई। पैसा बहुत है ना, वापरेगा कौन? पैसा होने से मैंने सुना डर थोड़ा कम हो जाता है इंसान को। एक नियम होता है गंगा मैया का कि जब आओगे ना तो प्रणाम ज़रूर कर लो। तो बस प्रणाम करने के बाद अब हमें निकलना था राफ्टिंग के लिए। तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि गंगा मैया की जय, गंगा मैया की जय। चलिए पैरल फॉरवर्ड, चला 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 एक साथ। चलो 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 चलो। भैया पीछे से आगे के लिए करो।
Swing those hips around. Can't stop. Roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide. Always down, ready to ride. I run billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I'll rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on चलाओ पेडल फॉरवर्ड। अरे भाई होल्ड करना है, चलाना है यार, होल्ड नहीं करना। तो ये राफ्टिंग की जर्नी यही खत्म होती है। वीडियो कैसे लगे ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगली बार फिर हाजिर होऊंगा एक जबरदस्त वीडियो लेके।